अस्सलामुअलैकुम। जैसे कि जानते हैं मैं आपका दोस्त मुबशिर। आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेके आया हूँ जिसके अंदर मैं आपको रिव्यू करवाऊँगा 2021 मॉडल रोड पे जो कह रहे हैं कि टोटली जेन्युइन है। जो भाई मेरे चैनल पे न्यू है, जिन्होंने अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया, वो मुझे सब्सक्राइब कर दे और बेल के बटन में हल्का सा पुश कर दे, जो कि तमाम आने वाली वीडियो आप भाइयों तक आ सके। अभी मैं आपको रिव्यू करवा रहा हूँ। जिस भाई को मेरी वीडियो अच्छी लगे वो मुझे कमेंट्स भी कर सकता है और मैसेज करके शौक का पूछ सकता है और रब्ता करके बाइक देखना चाहे तो वो देख सकता है। अभी मैं आपको रिव्यू करवाता हूँ 2021 मॉडल रोड में। अस्सलामुअलैकुम। देखें, जैसे मैं आपको बता रहा था, अभी आपको मैं रिव्यू करवाऊँगा 2021 मॉडल रोड पेंस। ये देखें जी, ये 2021 मॉडल रोड पेंस है, टोटल ही जेन्युइन है। अभी आपको मैं रिव्यू करवाता हूँ, ये देखें। टोटल ही जेन्युइन बाइक है, देखिए। टोटल जेन्युइन गाड़ी है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कितनी चली हुई है। ये टोटल चली हुई, जिस बाइक को ये बाइक पसंद हो वो मुझसे रब्ता कर सकता है और बाइक देख सकता है रब्ता करके। टोटली न्यू गाड़ी है। इंजन देखें इसका। जो भाई मेरे चैनल पे न्यू है, जिन्होंने अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया, वो मुझे सब्सक्राइब करते हैं और बेल के बटन पे हल्का सा पुश करते हैं, जो कि तमाम माल आने वाली वीडियो मेरी आपको। ये टोटल ही जेन्युइन है। जो भाई गैलियम प्लेटफॉर्म लेना चाह रहा हो वो ये ले सकता है। ये भाई इसका मांग रहे हैं 40,000। टोटल ही न्यू गाड़ी है। बहुत ही प्यारी बाइक है। ये देखें इसका चिमटा और फ्लैंसर।